किस देश ने विश्व का पहले कार्बन फाइबर हाई स्पीड ट्रेन का अनावरण किया? ए. जापान, बी. जर्मनी, सी. फ्रांस, डी. चीन। आंसर डी. चीन। एक्सप्लेनेशन: चीन ने विश्व की पहली कार्बन फाइबर ओनली पैसेंजर ट्रेन का अनावरण किया है, जो हाई स्पीड रेल तकनीक में एक महत्वपूर्ण प्रगति को दर्शाता है। कार्बन फाइबर ट्रेन पारंपरिक ट्रेनों की तुलना में काफी हल्की है, जो प्रदूषण को कम करने में योगदान देती है। इसे पारंपरिक स्टील ट्रेनों की तुलना में 7% कम ऊर्जा की खपत करते हुए अधिक ऊर्जा कुशल होने के लिए डिजाइन किया गया है। ये ट्रेन 87 मील 140 किलोमीटर प्रति घंटे की गति तक पहुंच सकती है।